मैंने पहले पहले आपको 2 वीडियो में साउंड ए करा चुकी हूँ। अब हम करेंगे वर्ड मेकिंग विथ साउंड ए। ठीक है, जैसे ये क्या लिखा हुआ है सी, सी में ए और पी जोड़ देंगे, सी ए पी क्या बनेगा, कैप। सी ए पी कैप। एम ए पी मैप। एम ए पी मैप। टी ए पी टी ए पी टैप। जो ए होती है ना इंग्लिश में, उसकी साउंड ए आती है, ए। एम, अब एम के साथ ए टी जोड़ो, एम ए टी मैट। सी ए टी कैट। सी ए टी कैट। एस ए टी क्या बनेगा, सेट। एस ए टी सेट। अब जो ये साउंड दे रखी है इसमें ए एन जोड़ना है, एम, और ये वाले वर्ड जोड़ने हैं, एम ए एन मैन। सी ए एन कैन। टी ए एन टी ए एन टैन। जे ए आर जार। अब देखो यहाँ पे ए की साउंड आ रही है, आर से पहले जब ज़्यादातर ए आता है ना आर से पहले, तो उसकी साउंड आ हो जाती है बेटा। सी ए आर कार हो गया ना, आ। एफ ए आर फार। ठीक है। जे ए एम जैम। एस ए एम सैम। डी ए एम डैम। डैम। आपको ये वर्ड लिखने हैं और पढ़ने हैं।